इधर हाँ जुल्म वैसे इन्हें ना दुआ ना है अपना तो कोई ना तो बेचारा ठीक ठाक है किसी होता है नहीं किसी नहीं खलोता वैसे ही सामने सबर वाला बच्चा अंदरूनी का मेनू पता है इस सूरत हाल का अच्छा मत होया होता भी अंदर रख दे अपना गुस्सा ओए ओए बेटा मेरा बेटे को नहीं जाने दे रहे अंदर ओए ओए मेरा बच्चा क्या हुआ नहीं जाने दे रहे मेरे बच्चे को अंदर कुछ ट्रक चला रहे हैं मेरे बच्चे को नहीं जाने देते